खुशियों से भरा बाग। टॉमी और जैक हमेशा एक खूबसूरत बाग में चुपके से दाखिल हो जाया करते थे। वो बाग एक परियों की कहानी जैसा लगता था, जहां रंग बिरंगे फूल खिलते थे और उनकी खुशबू हवा को महका देती थी। देव की वापसी। इस बाग का मालिक एक बदमिजाज देव था। जब उसे मालूम हुआ कि कोई उसके खूबसूरत बाग में दाखिल हो गया है, तो वो सख्त नाराज हुआ और उन अजनबियों को बाग से निकाल बाहर किया। ममनुआ बाग की दीवार। अपने बाग पर मलकियत जाहिर करने के लिए देव ने बाग के दरवाजे पर एक इंतबाही बोर्ड लगा दिया और उसके गिर्द एक ऊंची दीवार तामीर कर दी। अजीब वाकया। जब से अजनबी बाग में आना बंद हो गए, बाग जैसे किसी बद्दुआ का शिकार हो गया। पौधे मुरझाने लगे और उनकी चमक जाती रही। देव ने मुरझाए हुए गुलाबों को देखा और उलझन में पड़ गया। मुंजमद बाग। देव ने बाग को बचाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वक्त गुजरता गया और सर्दियों का मौसम आ गया। बगैर किसी वजह के पूरा बाग बर्फ से ढक गया और एक सर्द व वीरान जगह बन गया। बहार कहीं और। देव के बाग के बरक्स दूर शहर में जिंदगी की रौनक बाकी थी। टॉमी और जैक खुशी खुशी खेल रहे थे, लेकिन वो हैरान थे कि देव का बाग बर्फ में क्यों ढका हुआ है। देव की उदासी। सख्त सर्दी से लड़ते हुए देव उदासी से भर गया। वो चाहता था कि उसका प्यारा बाग फिर से खूबसूरत हो जाए। उम्मीद की चहचहाहट। एक सर्द सुबह जब देव बर्फ के नीचे फूल बचाने की कोशिश कर रहा था, उसे परिंदों की चहचहाहट सुनाई दी। वो आवाज के पीछे गया तो देखा कि जहां परिंदे थे वहां सब्जा उगाया था। ये उसके लिए उम्मीद की किरण थी। चढ़ता हुआ लड़का। बाद में उसने देखा कि जब जैक और जिमी दोबारा बाग में चुपके से आए और एक बड़े दरख्त पर चढ़ने लगे, तो वो दरख्त जैसे नींद से जाग गया और दोबारा सरसब्ज हो गया। गर्मजोशी से मदद। देव आहिस्ता आहिस्ता लड़कों की तरफ बढ़ा और नरमी से उन्हें दरख्त की शाखों पर उठाकर बिठाया। जब उसने उनके चेहरे पर मुस्कुराहट देखी, तो देव का दिल भी गर्मजोशी से भर गया। दीवार गिरा दी। देव ने फौरन तब्दीली का फैसला किया। जब उसने बाग की दीवार गिराई तो एक मौजज़ा हुआ। मौसम गर्म हो गया और पूरा बाग दोबारा जिंदगी से भर गया। बाग की दोबारा जिंदगी। जिंदा हो चुका बाग अब मजीद अजनबियों को अपनी तरफ खींचता है। परिंदे आ चुके हैं, गुलहरियां आ गई हैं और देव अपने नए दोस्तों के साथ वहां मौजूद है। और तुम कहाँ हो? बांटने से खुशी मिलती है, खुदगर्जी गम लाती है।